तो चलते हैं अपने प्राणायाम के अभ्यास पर। जब आप हंसी करते हैं और दोनों हाथों को ऊपर उठाते हैं तो आपके फेफड़ों में अच्छे से वायु प्रसारित हो जाती है और आप प्राणायाम के लिए तैयार हो जाते हैं। तो लगाते हैं सुखासन, पद्मासन या फिर अर्ध पद्मासन, जो भी आपकी इच्छा हो। लेते हैं भस्त्रिका प्राणायाम का अभ्यास। भस्त्रिका प्राणायाम के लिए कोई रुमाल या कोई टॉवल आप अपने पास ले लीजिए। मैं अपना टॉवल ले लेती हूँ। भस्त्रिका प्राणायाम के लिए आपको दोनों हाथ घुटनों पर रखने हैं। दाएं हाथ से प्राणायाम मुद्रा बनाएं और बाएं नासिका से श्वास को तेजी से लेना है और तेजी से बाहर फेंकना है। दाएं नासिका स्वर को आप बंद रखेंगे और इस दौरान आपके नाक से कोई भी मल बाहर आए तो आप अपने हैंकी या टॉवल से उसे क्लीन कर लें। तो चलिए करते हैं शुरू। भस्त्रिका प्राणायाम। बाईं ओर से तेजी से श्वास लेंगे और छोड़ेंगे और ध्वनि भी उत्पन्न हो जाएगी अपने आप। कैसे? अब अधिकतम श्वास को भरें और दोनों नासिका छिद्र बंद कर लें। यथाशक्ति आप रुकिए। जब आपको व्याकुलता होने लगे तो दाईं नासिका छिद्र को खोलिए, अंगूठे का स्पर्श हटाइए और श्वास को बाहर कर दीजिए। हाथ को नीचे ले आइए। शांत। आपको ध्यान रखना है, जिन्हें हृदय रोग की समस्या है वह अपनी श्वास को नहीं रोकेंगे और जिन्हें उच्च रक्तचाप की समस्या है वे भस्त्रिका प्राणायाम का अभ्यास नहीं करेंगे या फिर इसकी आवृत्तियों को बहुत धीरे धीरे दोहराएंगे। भस्त्रिका प्राणायाम 4 चरण में किया जाता है। पहले चरण का अभ्यास हम कर चुके हैं, दूसरे चरण में चलते हैं। फिर से प्राणायाम मुद्रा बनाइए। अब की बार हमें राइट नोस्ट्रिल से दाईं ओर से ही श्वास भरना है और दाईं ओर से ही श्वास को छोड़ना है। तो चलिए करते हैं प्रारंभ। अब श्वास भरते हुए दोनों नासिका छिद्र को बंद कर लीजिए। सामर्थ्य अनुसार रुकिए। अब अपनी उंगलियों का स्पर्श हटाएं, बाईं ओर से श्वास को बाहर कर दें। हाथ को नीचे ले आएं, शांत बैठें। दूसरा चरण पूरा हुआ। अब चलते हैं तीसरे चरण में। तीसरा चरण है अनुलोम विलोम प्राणायाम की तरह। कैसे? आपको फिर से प्राणायाम मुद्रा बनानी है। बाईं ओर से श्वास लेना है, दाईं ओर से बाहर करना है, दाईं ओर से लेना है, बाईं ओर से बाहर करना है और दोनों क्रिया आपको तेजी के साथ करनी है। यकीन मानिए, यदि आपने भस्त्रिका प्राणायाम का अभ्यास प्रत्येक दिन कर लिया तो आपको कफ के दोषों से निजात मिल जाएगी। तो चलिए करते हैं अभ्यास तीसरे चरण का, भस्त्रिका प्राणायाम के तीसरे चरण का। शांत। हाथ को नीचे ले आएं, शांत बैठें। अब ना श्वास लें ना छोड़ें, केवल अपनी स्थिति को बंद आंखों में देखें। यदि कोई कंपन आपको अपने शरीर में महसूस हो रहा है तो उसे बंद आंखों में देखें।
अब चलते हैं अपने भस्त्रिका प्राणायाम के चौथे चरण में। चौथा चरण है जिसमें आपको दोनों हाथ घुटनों पर ही रखने हैं। दोनों नासिका छिद्रों से तेजी से श्वास भरना है और तेजी से श्वास को बाहर करना है। इसमें आप ध्यान रखिए कि आपके मुख की आकृति ना बिगड़े। तो किस प्रकार, जब श्वास को हम अधिकतम जब संख्या को पूरा कर लेंगे, आवृत्ति को दोहरा लेंगे, तब श्वास भरकर आपको तीनों बंद लगाने हैं। मूल बंद, उड़ान बंद और जलंधर बंद। तीनों बंदों को एक साथ लगाकर श्वास खाली करके रुकना है और फिर श्वास भरकर भी रुकना है। तो चलिए करते हैं अभ्यास भस्त्रिका प्राणायाम के चौथे चरण का। श्वास को अंदर भरकर तीनों बंद लगाएं। अब नीचे से ऊपर की ओर बंदों को खोलें। पहले मूल बंद, फिर उड़ान बंद, फिर जलंधर बंद को खोलें और श्वास को बाहर करके भी तीनों बंद लगाएं। धीरे धीरे आए सामान्य अवस्था में। मूलबंद अर्थात हमारे निष्कासन अंगों का संकुचन कर लेते हैं और ऊपर की तरफ खींच लेते हैं। उड़ान बंद, हम नाभि को अंदर की तरफ खींच लेते हैं, उड़ान बंद हो जाता है। और जलंधर बंद अर्थात गर्दन को झुकाकर गले की मांसपेशियों को संकुचित करते हैं, तो ये हमारा जालंधर बंद होता है। हृदय रोगियों को या अस्थमा के रोगियों को यह बंद नहीं लगाने हैं, अन्यथा आप सभी अपनी क्षमता के अनुसार लगा सकते हैं। अगला प्राणायाम है सूर्य भेदी प्राणायाम। सूर्य भेदी प्राणायाम के लिए आप ज्ञान मुद्रा बनाएं। दाएं हाथ से प्राणायाम मुद्रा बनाएं। बाईं ओर से उंगलियों के स्पर्श से अपने नाक छिद्र को बंद रखें। बाईं ओर अपने नाक छिद्र को बंद रखें। दाईं ओर से अंगूठे का स्पर्श हटाएं। श्वास भरें और दाईं ओर से ही श्वास को बाहर करें। यह सबसे सरलतम वेरिएशन है, सबसे सरल प्रक्रिया है सूर्यभेदी प्राणायाम की। कई प्रकार से सूर्यभेदी प्राणायाम होता है, तो आपको ध्यान रखना है जिन्हें उच्च रक्तचाप की समस्या है उन्हें सूर्यभेदी प्राणायाम नहीं करना है, अन्यथा सभी कर सकते हैं। तो दाईं ओर से श्वास भरें और छोड़ें। जैसे कि हम हमेशा बताते हैं कि श्वास आपको बहुत धीरे धीरे भरना है और धीरे धीरे छोड़ना है। श्वास भरने की या छोड़ने की आवाज़ ना हो। यदि आप प्राणायामों को नेत्र बंद करके करते हैं तो वह आपके लिए अधिक हितकर हो जाते हैं। धीरे से हाथ को नीचे लाएं, शांत अवस्था में बैठें। इसी तरह आपको सूर्यभेदी प्राणायाम का अभ्यास करना है। जब एक बार आपने श्वास भरा और श्वास को बाहर छोड़ा तो वह एक चक्र पूरा हो गया। तो प्रारंभिक अवस्था में आपको 15 के करीब चक्र करने हैं और धीरे धीरे इसका अभ्यास बढ़ाकर आपको 5 से 7 मिनट तक ले जाना है। तो लेते हैं अगले प्राणायाम का अभ्यास, जिसका नाम है उज्जाई प्राणायाम। उज्जाई प्राणायाम में आपको नासिका से श्वास भरते हुए खराटेदार आवाज़ लेनी होती है, निकालनी होती है।
गर्दन को हल्का सा झुकाएंगे, जीभ को तालू से लगाएंगे और नासिका से श्वास भरेंगे। जिस प्रकार आप श्वास भर रहे हैं उसी प्रकार आपको श्वास को बाहर निकालना है। आप अपने छोटी जिह्वा से टकराते हुए श्वास को अंदर ले जाएंगे और छोटी जिह्वा से बाहर निकालते हुए श्वास बाहर करेंगे। देखिए किस प्रकार गर्दन को हल्का सा झुकाया, नाक से श्वास को भरा, जीभ को तालू से लगाया, धीरे धीरे वापस। इसी प्रकार की ध्वनि आपको उत्पन्न करनी है। प्रारंभिक अवस्था में हो सकता है यह ध्वनि बहुत हल्की हो या ना हो, लेकिन जब रोज़ अभ्यास करेंगे तो आपको यह ध्वनि सुनाई देने लगेगी। कफ के दौरान आपके कंठ में जो सूखापन आ जाता है वह उज्जाई प्राणायाम के कंपन से ठीक हो जाता है। चलते हैं अपने अगले प्राणायाम पर, जिसका नाम है भ्रामरी प्राणायाम। भ्रामरी प्राणायाम के लिए बनाए षटमुखी मुद्रा। पहली दोनों उंगलियां पलकों पर, तीसरी नासिका के नीचे, चौथी ठोड़ी पर, कान अंगूठों से बंद। अब श्वास भरें, गर्दन कमर कंधे को सीधा करें और भ्रमरी की तरह गुंजन करना है। कान अपने इस तरह से बंद रखिए कि आपकी ध्वनि के अलावा आप कुछ और ना सुन पाएँ। श्वास भरिए और कीजिए शुरू। धीरे धीरे आएंगे वापस। शांत बैठें, लंबा गहरा सांस भरें और छोड़ें। भ्रामरी प्राणायाम के अभ्यास के बाद अपने नेत्रों को बंद रखें। प्राणायाम के बाद ध्यान देते हैं कि कफ के कुपित होने के क्या कारण हैं। कफ के कुपित होने के कारण है, अर्थात कफ जो हमारा असंतुलित हो जाता है उसके कारण है। सबसे पहले जब आप मीठी वस्तुओं का सेवन अधिक करते हैं, दही का सेवन, या फिर दिन में सो जाना। दोपहर के समय जब आप सो जाते हैं तब आपका कफ कुपित हो जाता है। उसके बाद जब आप चिकनाई युक्त भोजन अधिक लेते हैं तब भी आपका कफ कुपित हो जाता है। एक और कारण है, यदि आपके शरीर में मंदाग्नि अर्थात आपकी जो जठराग्नि है वह मंद हो जाती है तब भी आपके शरीर में कफ कुपित हो जाता है। तो इन सब बातों का विशेष ध्यान रखें, संतुलन बना के रखें अपने भोज्य पदार्थों में, तो पूरे शरीर में संतुलन बना रहेगा। और बात करते हैं कफ के बारे में, थोड़ी सी और जानकारी लेते हैं। जैसे कि हमने आपको बताया था, कफ जब असंतुलित हो जाता है तब वह आपके शरीर में बीमारियों को उत्पन्न करता है। कफ जनित 20 प्रकार के रोग हैं। जब आपका कफ असंतुलित होता है, कम या ज़्यादा होता है, तो आप 20 प्रकार के रोगों से ग्रसित हो जाते हैं। कफ के संचित होने का अर्थात जब कफ हमारे शरीर में संचित हो जाता है, जमा हो जाता है, वह काल है हेमंत ऋतु अर्थात दिवाली के आसपास। और जब कफ
कुपित होता है वह है शिशिर ऋतु अर्थात जनवरी फरवरी का महीना, और जब कफ शांत होता है वह है ग्रीष्म ऋतु अर्थात आपका मई जून जुलाई। तो हमें ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता है हेमंत ऋतु में और शिशिर ऋतु में। अब यह कफ बाल्यावस्था में अधिक सताता है, इसीलिए छोटे बच्चों की ज़्यादातर नाक बहती रहती है या उन्हें खांसी जुकाम लगा रहता है। कफ के बढ़ने का काल दिन में होता है सुबह सवेरे सवेरे और रात्रि के शुरू में, अर्थात सुबह 6 बजे से लेकर 10 बजे तक कफ के बढ़ने की क्रिया रहती है और रात को 6 बजे से 10 बजे तक फिर से कफ बनने लगता है। अब यदि बात करें कफ के कार्यों की, तो वो हमारे शरीर में इस प्रकार है कि कफ हमारी संधियों को बल देता है, अर्थात घुटना, कलाई, कंधे, इनको सही रखने में अर्थात बल प्रदान करने में कफ का मुख्य भाग है, कफ की मुख्य भूमिका है। यह हमारे शरीर में इम्यूनिटी देता है, अर्थात रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। वात और पित्त को कफ ही शांत करता है। हमारे शरीर में धातुओं का संयोजन भी कफ द्वारा ही किया जाता है। अंगों को स्थिर रखने का कार्य भी कफ द्वारा किया जाता है। तो अब चलते हैं अपने भोजन पर। भोजन द्वारा आप कफ को किस प्रकार नियंत्रित रख सकते हैं। जैसे कि हमने आपको बताया कि आपको ठंडी वस्तुओं का उपयोग नहीं करना है, मिठाई नहीं खानी है, चिकनाई नहीं लेनी है, गरिष्ठ भोजन नहीं करने हैं। दूध और दही का सेवन आपको नहीं करना है यदि आपका कफ कुपित हो रहा है। आपको सब्जियों का सूप लेना है, गरम सूप लें। आप अजवाइन, पीपल, शहद इन सब का सेवन करें। गर्म पानी से नहाएं और गर्म पानी से भाप लेकर रात को सोएं। धूप स्नान करें तथा गर्म पदार्थों का सेवन करें। इस तरह के कुछ कार्य करने पर आप कफ से निजात पाएंगे। यदि हम प्राकृतिक चिकित्सा की बात करें तो आपको कुंजल और नेति करनी है, धृत नेति। और यदि आप इसमें सक्षम नहीं हैं तो आप केवल अपनी नाक में सरसों का तेल लगाएं, जिससे आपको बहुत राहत मिलेगी। और यदि आप जल नेति कर सकते हैं तो गर्म गुनगुने पानी से नमक मिलाकर जल नेति कीजिए, उससे भी आपको कफ का नाश करने में सहायता मिलेगी। तो चलते हैं आज के अपने घरेलू नुस्खे की ओर, जो कि बहुत ही आसान और सबके पास पाया जाने वाला है, जिसे कहते हैं गुड़। यदि आप प्रत्येक दिन रात को थोड़ा सा गुड़ खा लें या फिर सुबह में भी थोड़ा सा 1-1.5 इंच का टुकड़ा गुड़ का खा लें तो आपके शरीर में कफ की अधिकता नहीं होगी। तो अब बात करते हैं अपने हस्त मुद्रा की, जिसका नाम है वरुण मुद्रा। वरुण मुद्रा आप इस तरह से लगाएंगे, अपने अंगूठे को अपनी छोटी उंगली से स्पर्श कराएं और 3 उंगलियां बाद की सीधी कर दें। लंबा गहरा श्वास भरें और छोड़ें, फिर से श्वास भरें और छोड़ें। इससे आपके फेफड़ों और आपके पेट में जमा कफ बाहर आ जाएगा। तो चलते हैं अपने आज के सुविचार की ओर। बिना सेवा के चित्त शुद्धि नहीं होती और बिना चित्त शुद्धि के परमात्मा तत्व की अनुभूति नहीं होती। नमस्कार, फिर मिलेंगे अगली श्रृंखला में।